तुम सोनू यार, सोनू डील लगानी थी यार। आप सो रहे हो मजे से यार। सोनू भाई डील लगानी है यार, उठो यार, डील ही लगा दो यार। की हो गया यार, मैं सोया हुआ था यार, आपने डरा दिया मुझे यार। क्या हुआ है यार? डील लगा दो यार। यार? आपको डील की पड़ी है, मैं रात को सोया नहीं यार, जानी सर में इतनी दर्द हो रही है, गोली का आके पैराडोल की सोया हूँ। क्या दूँ यार? अवाम यार पीटीए मांग रही है, पीटीए मांगी जा रही है। पीटीए में यही पड़ा हुआ है मेरे पास। आईफोन 13 आया, बैक ब्रेक, ठीक है ना, चेक कर सकते हो। 87 हेल्थ है इसकी, ठीक है। 256 GB मेमोरी है, ये मिल जाएगा। उसके बाद आईफोन एक्सेस मैक्स मिल जाएगा, ठीक है ना। ये भी ड्यूल पीटी है, ड्यूल फिजिकल है, ठीक है ना। 64 GB है, ट्रू टोन ओके है इसकी, ठीक है। ओनली पैनल क्रैक है इसका। इसके साथ सिर्फ चार्जर है, डब्बा नहीं है। ये पीटी अप्रूव है। ये 1,35,000 रुपये का मिलेगा। मार्केट में आपको 1,70,000 1,75,000 रुपये का मिल रहा है, ठीक है ना।